हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल MD अनबॉक्स। मैंने एक बैग ऑर्डर किया था तो वो मेरे पास आ चुका है। आज हम उसी का अनबॉक्सिंग करेंगे। अनबॉक्सिंग करके बताऊंगा कि ये बैग आपको लेना चाहिए या नहीं। तो पहले इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो पहले हम इसको खोल लेते हैं। तो मैंने इसको खोल लिया है। अब इसको यहाँ से निकाल लेते हैं। और यहाँ पर एक प्लास्टिक है, इसको भी खोल लेते हैं। मैंने इसको भी खोल लिया है। आप देख सकते हो, बैग खोलने के बाद कुछ इस तरह का दिखाई देता है। अब इसका क्वालिटी भी देख लीजिए। मुझे तो ये बैग 300 प्राइस के हिसाब से मुझे बहुत अच्छा लगा। अंदर से भी एक बार देख लीजिए। आप लोग भी खरीदना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाके खरीद सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।